दोस्तों आपने ये तो सुना ही होगा कि मछली पानी से बाहर निकलने के बाद मर जाती है। पर क्या कभी आपने ये सुना है कि एक पक्षी को हाथ लगाने के बाद वो पक्षी मर जाता है? नहीं ना। तो मैं आपको बता देता हूँ कि एक ऐसा पक्षी है जिसको हाथ लगाने के बाद वो मर जाता है और उसका नाम है टिटोनी। टिटोनी एक ऐसा पक्षी है जो हाथ लगाने के बाद मर जाता है। ये पक्षी बहुत नाजुक होता है और इसको हाथ में लेने से इसकी दिल की मसल्स डैमेज हो जाती है और इससे ही इसकी मौत होती है। क्या इससे पहले ये बात आप जानते थे? हमें कमेंट में जरूर बताइए। वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए।